हाथी पृथ्वी का सबसे बड़ा स्थलीय जीव है। यह अद्वितीय और आकर्षक है। उसकी सूंड और लंबे कान मुख्य विशेषताएं हैं। हाथियों की दो प्रमुख प्रजातियां हैं, अफ्रीकी और एशियाई। अफ्रीकी हाथी अपेक्षाकृत बड़े होते हैं और उनके कान विशाल होते हैं। हाथी अत्यंत सामाजिक प्राणी है। वे जनसमूहों में रहते हैं और आपसी संवाद स्थापित करते हैं। हाथी वनस्पति खाने वाले होते हैं। वे जड़ी बूटी, फल, पत्तियां और छाल का सेवन